अस्सलामुअलैकुम। आज की मेरी जो वीडियो है वो इस बारे में है कि इस घड़ी की मशीन कैसे चेंज करेंगे। तो इसकी मशीन चेंज करना बहुत ही आसान है। इस घड़ी में जो है वो पीछे 4 स्क्रूज़ हैं। कुछ घड़ियों में पीछे होते हैं और कुछ में नहीं होते, कुछ में जो है वो क्लिप्स वगैरह लगे होते हैं, लेकिन इसमें स्क्रूज़ है। तो हम सबसे पहले इसकी स्क्रूज़ खोलेंगे। आप देख सकते हैं मैंने स्क्रूज इसके खोल लिए। अब इसके बाद जो है आप इसका जो ये कवर है इसको उठाएंगे और जो है इसका ये जो शीशा है इसको आराम से हटा देंगे। इसके बाद जो है आप इसकी जो है ये जो सुई है वो निकालेंगे। देख सकते हैं इसको आप जस्ट यूँ जो है खींचेंगे तो ये निकल आएगी। उसके बाद ये वाली आप निकालेंगे तो ये शर्ट जो है इससे निकालेंगे उसको। ये वाली तो ऐसी आ जाएगी। उसके बाद जो ये नट जो लगा हुआ है अब ये खोलेंगे। उसके बाद ये नट आप निकालेंगे और ये वॉशर इसका निकालेंगे तो ये आप देख सकते हैं इसकी मशीन बाहर आ गई। इस मशीन का मसला ये था कि जो है ये चलते चलते टाइम जो है पीछे हो जाता था, तो इस वजह से जो है नई मशीन इसमें लगा। ये आप देख सकते हैं इसकी नई मशीन है और ये इसकी सारी सुइयाँ हैं। तो इसको वैसे ही लगाएंगे कि पीछे से जो है आप इसको यूँ रख देंगे। उसके बाद इसका वॉशर लगाएंगे और इसका नट लगा देंगे। इसको उसके बाद जो है टाइट कर देंगे। उसके बाद जो है आप सुई लगा देंगे इसकी। थोड़ा सा दबाएंगे तो ये अंदर चले जाएगी। उसके बाद जो है ये बड़ी वाली लगाएंगे।
ये आप देख सकते हैं इसकी बड़ी वाली भी लग गई है, और उसके बाद इसकी आखिरी वाली लगाएंगे। उसके बाद देख सकते हैं ये लग चुका है। उसके बाद हम इसे लगा के चेक कर लेंगे कि ये चल रही है कि नहीं। ये देख सकते हैं कि आप चल रही है ये। उसके बाद जो है हम इसका शीशा वापस लगा देंगे। उसके बाद जो है इसका अब ये कवर वापस लगा देंगे। और आखिर में इसके बस आप स्क्रू लगा देंगे तो ये जैसा कि आप देख सकते हैं ये कंप्लीट हो गई है इसकी मशीन जो लगानी थी। अब इसमें इसको चेक कर लेते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं ये घड़ी चल गई है। अब इसे चेक कर लेते हैं कि इसमें टाइम सही चल रहा है क्या।
जैसे कि देख सकते हैं कि ये बिल्कुल ठीक काम कर रही है और जो इसमें टाइम बिल्कुल ठीक चल रहा है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। और मेरा एक दराज पे स्टोर भी है, अगर आपको किसी इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट की ज़रूरत है तो आप वहाँ से ख़रीद सकते हैं। और फेसबुक पेज भी है मेरा इसी नाम से, उसकी लिंक दोनों की डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। शुक्रिया।